सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि नई आने वाली दिलचस्प वीडियो आप तक मिल सकें। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज मेरा दिल चाहता है कि मैं ऐसी जगह जाऊं कि एक बुलंदी हो जहां से पानी आबशार की शक्ल में टपक रहा हो और उस पानी की जो हाइट है ना वो लगभग 150 फीट से ज़्यादा हो। और ज़ाहिर बात है, कुदरती नज़ारा और नेचुरल सीनरी, नेचुरल ब्यूटी, तो मैं चाहता हूँ कि वो जगह ज़्यादा दूर भी ना हो, इसी एबटाबाद के आसपास हो, करीब हो। तो आप मेरे साथ रहिए, चलते हैं ऐसी जगह को एक्सप्लोर करते हैं। अक्सर लोग वहाँ जाते हैं समर में, लेकिन जब मैं वहाँ पहुँचूंगा तो आप में से हर एक ये सोचेगा यार यहाँ तो लोग जाते हैं, विंटर में कौन जाता है, दिसंबर में कौन जाता है। लेकिन मैं आपको इसकी वजह वहां जाके बताऊंगा इंशाल्लाह कि हम विंटर दिसंबर में क्यों आए। आबशार हो जिसकी बुलंदी 150 फीट से ज्यादा हो, नीचे एक गहरा पानी जमा हुआ हो, वहां से लोग समर में जाते हैं, गर्मियों में जाते हैं। तो इसकी वजह मैं वहां आपको बताऊंगा। आपने, उम्मीद करता हूं, मेरी पिछली वीडियो देखी होंगी। अगर आपने नहीं देखी तो आप देख लें। मेरी ये वीडियो सबसे मुख्तलिफ है, ये वीडियो सबसे इंटरेस्टिंग होने वाली है, एक सरप्राइजिंग है। तो आप मेरे साथ रहिए, चलते हैं ऐसी जगह। ये है जी मेरे साथ वाजिद, सैयद वाजिद शाह। इनके यूट्यूब चैनल भी है सैयद वाजिद के नाम से। वो क्या करें, सब्सक्राइब करें। हाँ, सब्सक्राइब करें। तो वाजिद, अगर मैं आपको ऐसी जगह ले जाऊं कि एक बुलंदी हो जिससे पानी आबशार की शक्ल में टपक रहा हो और जिसकी हाइट 200 फीट के करीब, 150 फीट से ज्यादा हो, आपको कैसा लगेगा? क्या आपको ऐसी जगह पता है? नहीं, पहली बात तो ये है, इस जगह तो मुझे नहीं पता। अच्छा। और दूसरा ये है कि ऐसी जगह मेरे लिए सरप्राइजिंग होगी, मेरे लिए फर्स्ट टाइम है और ऐसी जगह जाना भी चाहिए। और वो मजे की बात, वो जगह एबटाबाद के करीब है, आसपास है। तो चलें फिर, निकलें। चलिए, ठीक है जी, हम अपना सफर शुरू करते हैं। ये मेरे साथ वाजिद है, बहुत ही पोलाइट पर्सनालिटी है, इनके साथ सफर का अलग ही मजा आता है। तो सफर शुरू करते हैं अपना। ये हम फाइनली हवेलिया पहुंच गए और ये पुल है। मुझे इस जगह के नज़ारे ने रोकने पे मजबूर किया। अब मैं आपको यहाँ की खूबसूरती बताता हूँ। ये आप देखें कितना सब्ज़ा है और ये पीछे लड़के मैच खेल रहे हैं और ये ऊपर जो रास्ता जाता है ये आस्ट यूनिवर्सिटी की तरफ जाता है। द वे टू वाटरफॉल, और हम इस वाटरफॉल के रास्ते पे हैं जो कि हवेलिया से 45 मिनट के रास्ते पे है। मुझे यहाँ का जो इलाका है उसके बाशिंदे ने ये बात बताई थी कि ये नथे गली के रोड से ज़्यादा खूबसूरत है। तो चले दिखाते हैं आपको।
मैं भी देखता हूँ कितना खूबसूरत है, यहाँ की कितनी खूबसूरती है, कितनी अट्रैक्शन है माशाल्लाह। ये आप देखें। ये जी हम वाटरफॉल के करीब हैं और 20 मिनट में वहाँ पहुँच जाएंगे। ये आप देखें, ये सारा नीचे जो नज़र आ रहा है ये हवेलियाँ हैं। ये आप देखें। अच्छा वाजिद, आप बताना चाहेंगे सफ़र आपका कैसा गुजर रहा है? सफ़र तो अभी तक बहुत अच्छा गुजर रहा है। हाँ। और बहुत कंफर्टेबल हम जा रहे हैं। वाई भी आ रहे हैं हमारे साथ जी। तो उस पे हम बहुत कंफर्टेबल जा रहे हैं। बोर तो नहीं हुए? नहीं, बोर तो नहीं हुआ अभी तक। ये हम फाइनली कैफ़े, कौन सा होटल है? कैफ़े प्याला होटल है ना, पहुंच गए और वाजिद भी बहुत कंफर्ट फील कर रहा है। अच्छा, वो पिछली वीडियो में आपने जो डायलॉग बोला था वो ज़रा दोबारा अच्छे से बोलो। हाँ अच्छा, वो मैंने कहा था ना, सर्दी हो या गर्मी हो या सर में दर्द हो या मूड ऑफ हो तो चाय का अपना ही मज़ा है। ये ले जी, फाइनली हम इस आबशार को पहुंच चुके हैं जिसका इंतज़ार था वाजिद को भी। वाजिद, कैसा लगा आपको आबशार को देखते हुए? यार क्या बताऊं मैं, बहुत अच्छा व्यू है। और इंशाल्लाह नीचे जाके ना मैं आपको करीब से बताऊंगा। इसकी हिस्ट्री ये है कि कम से कम 26 लोग इसमें मरे हैं। अभी मैं आपको नीचे जाके बताऊंगा कि हम यहाँ गर्मियों में क्यों नहीं आए, ठंड में क्यों आए, दिसंबर में हम क्यों आए। ये ऊपर से आप नज़ारा देख लें, ये नज़ारा ऊपर से देख लें। वाह जी, कमाल है यार। आपने मेरी पिछली वीडियो देखी होगी, आपको मैंने बताया पाकिस्तान में ऐसी हज़ारों जगह हैं जिसको हमें एक्सप्लोर करना चाहिए। सुभान अल्लाह। आप करीब जाते हैं इसके। अभी हम जाएंगे इस आबशार के करीब। आ जाएं वाजिद। हो जाती है। मैं जितने भी घूमता हूँ मेरा एक तजुर्बा है, और वो तजुर्बा ये है कि जो रास्ता कितना भी मुश्किल हो, ख़तरनाक हो, लेकिन इन पे आपको एक अच्छी जगह मिलती है। ठीक है, अभी हम इस आबशार के करीब जा रहे हैं। ये इन्होंने नीचे बोर्ड लगाया है और इसको भी पढ़ेंगे कि मैंने सुना है यहाँ पे इन्होंने दफ़ा 144 का लगाया है। एबटाबाद के 2 लड़के यहाँ फोत हुए थे, बल्कि वो मेरे पड़ोसी थे। तो ये मैं आपको बताना चाहूँगा, चाहे सर्दी हो गर्मी हो, ठंड में तो वैसे भी नहाया नहीं जाता, लेकिन आप जब भी गर्मियों में आए कभी इसमें नहाने की कोशिश ना कीजिएगा। अच्छा, जब आप यहाँ पहुँचेंगे तो ये इन्होंने दफ़ा 140 का बोर्ड लगाया है, ये आप देखें। इधर मैं करीब कर को आपको बताता हूँ। और ये ले जी सामने आबशार। अच्छा ना, मैंने आपको शुरू में बताया था कि मैं गर्मी में क्यों नहीं आया। उसकी वजह यह है कि इसका पानी इतना ठंडा है जिसको हम एक तो हाथ नहीं लगा सकते, और दूसरी हम इसलिए नहीं है, हमने तो नहाना वैसे है भी नहीं, हमने स्विमिंग नहीं करनी है। स्विमिंग करना यहाँ पे जानलेवा साबित हो सकती है क्योंकि बहुत ज़्यादा गहरा है, अंदर मुख्तलिफ गार हैं इसके अंदर, इसमें जो बंदे भी गए वो अंदर डूब गए। ठीक है, बहरहाल मैं आपको अपने एक्सप्रेशन बता नहीं सकता, आपसे कहूँगा आप ज़रूर यहाँ आइएगा, यहाँ की खूबसूरती देखें।
जब पानी नीचे गिर रहा है उस पानी के टपकने को आप देखें, क्या हसीन और क्या खूबसूरत नज़ारा है। अच्छा वाजिद बताएं, आपको यहाँ आते हुए कैसा लगा है? यार बहुत ज़्यादा मज़ा आया, बहुत मज़ा। और मेरे खुशी का कोई लिमिट नहीं है। गुड। आप देखें इस पानी के हाइट को, आप देखें। और दूसरी बात आपको मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ से नज़र नहीं आता, ठीक है, लेकिन जो जिस जगह में आबशार गिर रही है ये जगह बहुत ज़्यादा गहरी है, इंतहाई गहरी है, फासले पे है। अभी जो है खाना रेडी है। वाजिद क्या बना है? जी सरप्राइज है वो भी। अच्छा खाना भी सरप्राइज है। देखते हैं जी क्या बनाया हुआ है। पुलाव। गुड यार, काबली पुलाव। चलो आज खाते हैं। जो हमारे साथ खाना चाहते हैं वो आ सकते हैं जी। मुझे ना खाते हुए ख्याल आया कि हमारे पास कुछ लोग हैं, इनको भी इनवाइट किया जाए, ये भी हमारे साथ खाने लग जाएं। अच्छा व्यूवर्स, आबशार के ऊपर जो 3 स्टेप है, अब हम कोशिश करते हैं कि ऊपर जाएं ताकि ऊपर से हम आबशार का व्यू देख सकें। यहाँ हम जा रहे हैं जी आबशार का ऊपर वाला नज़ारा देखने के लिए। अच्छा जी, जैसा कि आपको मैंने बताया, मशहूर है इस हज़ारा आबशार के हवाले से कि यहाँ पे जिन भूत वगैरह हैं। तो ये वहाँ के मकामी हैं, इनसे पूछते हैं कि ये इस वाले से क्या कहते हैं। मैं तो यही कहता हूँ कि यहाँ तो हमने अभी तक जिन भूत नहीं देखे। अच्छा, तो बाहर के किसी बंदे ने देखे हो, लेकिन हमने अभी तक यहाँ कोई जिन अच्छा भूत नहीं देखा। देखिए ऐसी मन गढ़ंत बात है ये। नहीं, वो डूबता वही है जिसको तैरना नहीं आता। हाँ, वो तो डूबने वाली बात है कि यहाँ तो स्विमिंग करनी ही नहीं चाहिए। सही बात है। बाकी ठीक है, और जो लोग यहाँ पे आते हैं पिकनिक टूर के लिए, उनके लिए आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं यही पैगाम देना चाहूँगा कि आप आएँ, अच्छी जगह है, प्यारी जगह है, जहाँ पे आके एंजॉय करें। ठीक है, शुक्रिया। हम उस तरफ अभी जा रहे हैं ताकि आबशार की ऊंचाई और ऊपर से आपको इसका नज़ारा दिखा सकें। आप देखें ये 3 स्टेप पे बना हुआ है। ये ले जी, करीब है, पहुंचने वाले हैं। लेकिन आपको यहाँ पे एक बात बताएं। जी वाजिद, आप क्या कहना चाहते हैं? गंदगी नहीं फैलानी है, इतनी हाँ। खूबसूरत जगह यहाँ पे गंदगी नहीं फैलानी है। जी गुड। ये आप देख लें, अभी मैं कोशिश करूँगा कि मेरा ये कैमरा आपको बता सके, ज़्यादा आगे में नहीं जाता क्योंकि सेफ्टी फर्स्ट, सबसे पहले सेफ्टी है। ये इसका फर्स्ट स्टेप है, ठीक है, और आप देख सकते हैं कि ये फर्स्ट स्टेप कितना गहरा है। ये लीजिए आबशार का फर्स्ट स्टेप, इसकी गहराई का अंदाज़ा आप लगा ले कितना गहरा होगा। अच्छा व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप एंजॉय कर रहे होंगे। ये आबशार का ऊपर वाला हिस्सा है, हम कोशिश करते हैं कि वहाँ सामने जाके, ताकि मज़ीद भी आप इसके मज़ीद एंगल देख सकें, मज़ीद आप इसकी खूबसूरती से लुत्फ़ अंदाज़ हो। हाँ चलते हैं। ये है जिसका सेकंड स्टेप, इसका भी आप गहराई देख लें, और फाइनली यहाँ से आबशार की शक्ल में नीचे गिरता है। वाजिद, आप लास्ट में व्यूवर्स को क्या पैगाम देना चाहेंगे? सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप इस तरह खूबसूरत जगहों पे आ जाएं, और यहाँ पे आबशार है, आप यहाँ पे आए और बहुत ही खूबसूरत आबशार है।
और हाँ, डॉक्टर अब्दुल्लाह का चैनल जो है डॉक्टर अब्दुल्लाह, उसको सब्सक्राइब करें Thank you. और बेल Thank आइकन you. पे क्लिक करें ताकि Thank नई you. आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। आपने आबशार देखा और उम्मीद करता हूँ आपने एंजॉय किया होगा। नीचे कमेंट में अपनी राय बताएं। और आबशार की 3 स्टेप देखें, हर स्टेप कितना गहरा है। ये जो पानी मैंने आपको अभी वीडियो में बताया, ये आबशार की शक्ल इख्तियार करते हैं। और हाँ, अभी तक अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आप सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि नई आने वाली दिलचस्प वीडियो आप तक मिले और मेरी हौसला अफजाई हो और ऐसे हसीन नज़ारे जिससे हमारा पाकिस्तान भरा पड़ा है वो मैं आपको दिखा सकूं।